तो मैं साउंड के बारे में बताने जा रहा हूँ कि अगर माइक के द्वारा अगर आपका रिकॉर्ड नहीं हो रहा है साउंड, या फिर किसी भी प्रकार का कोई नॉइज़ आ रहा है, तो उसके लिए क्या कीजिएगा। तो रिपॉजिटरी ऐड करने के बाद आपको इंस्टॉल करना है पल्स ऑडियो इक्वलाइज़र। तो ये हम आ गए टर्मिनल में। टर्मिनल में आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं ये sudo apt get अपडेट, ठीक है। सबसे पहले कर लीजिए, उसके बाद रिपॉजिटरी को ऐड कर लीजिए। ऐड करने के बाद अपडेट कीजिए, पहले नहीं भी कीजिएगा तो चलेगा, अभी कर लीजिए। उसके बाद आता है यहाँ पे इंस्टॉल, उसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको एडिट करना है। तो आप नैनो भी यूज कर सकते हैं, जी एडिट भी यूज कर सकते हैं, या फिर कोई भी टेक्स्ट एडिटर यूज कर सकते हैं। देखिए मैं टेक्स्ट एडिटर ओपन कर लिया, जी एडिट, और इसमें कुछ लाइन का कोड है जो मैं ऐड करूँगा। आप पहले चेक कर लीजिए ये है कि नहीं, अगर है तो छोड़ दीजिए, नहीं है तो ऐड कर लीजिए। अगर ये ओपन नहीं हो रहा है, परमिशन का इशू है, तो आप कमांड एक रन कर सकते हैं। देख सकते हैं ये आपको ऐड कर, ये देख लीजिए अगर ऐड है पहले से तो छोड़ दीजिए, अदरवाइज ऐड कर लीजिए, ठीक है। ये दो ऑप्शन है जिसको आपको ऐड करना पड़ेगा। तो अगर मैं ये बता रहा था कि अगर उसके बाद सेव कर लीजिए, अगर आपको ये ओपन नहीं हो रहा है या सेव नहीं हो रहा है, इसका मतलब परमिशन का इशू है। तो आपको क्या करना है, sudo chmod 0777 और इस पाथ दे दीजिए इसका, इससे परमिशन मिल जाएगा, फिर सेव होने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। उसके बाद किल करना, मीन्स उस किल करना है, फिर से स्टार्ट करना है, ठीक है, पल्स को। तो मैं किल किया, स्टार्ट किया, फिर सेटिंग्स में भी आप चेक कर सकते हैं, अगर वैल्यूम अगर उसका कम है या फिर ज़्यादा है तो आप अपने अकॉर्डिंग उसको सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे चेक कर लीजिए इनपुट डिवाइस में आकर, और मेरे पास एक्चुअल में दो सेटिंग्स है, तो ये वाला देख लीजिए। इनपुट में जाना है आपको, मैं दूसरा वाला दिखाता हूँ। एक्चुअल में मेरे में दो इन्वायरमेंट सेव है मेरे सिस्टम में, मीन्स डेस्कटॉप इन्वायरमेंट, ये यूनिटी 18.04 में, और एक GONME भी है डेस्कटॉप इन्वायरमेंट, उसका वाला सेटिंग्स लेकर चलते हैं। तो ये काफ़ी बेटर है, यहाँ पे चेक कर लीजिए। यहाँ पे इनपुट में ऑप्शन चूज करना है, इनपुट में सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन आएगा इनबिल्ड माइक्रोफोन और एक इंटरनल माइक्रोफोन, ऐसा करके कुछ ऑप्शन आएगा आपका। यहाँ पे सेटिंग्स जो है वैल्यूम वगैरह सेट कर सकते हैं। ये एक्चुअल में मुझे जो बताना था मैं ख़त्म कर चुका हूँ, ये मैं एक्स्ट्रा बता रहा हूँ। अगर आप जानना चाहते हैं, क्योंकि बाय द वे ऐसा होता है कि वहाँ सब कुछ सही है सेटिंग्स वगैरह, बट यहाँ पे म्यूट है जो कि रिकॉर्ड नहीं हो रहा है या फिर स्लो रिकॉर्ड हो रहा है। तो इसको इसीलिए मैं बोल रहा था, इसको चेक कर लीजिए, अदरवाइज आप वीडियो को बंद कर सकते हैं। अभी जो कुछ सेकंड्स बताने वाला हूँ वो एक्स्ट्रा है, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे बड़े आसानी से आप सेट कर सकते हैं। तो बूम गाइस, यहाँ पे सक्सेसफुली आप कर चुके हैं। अगर फिर भी अगर किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो नीचे आप कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि मैं हमेशा तैयार हूँ आपके रिप्लाई देने के लिए, और आपके क्वेश्चन से बहुत लोगों का भला हो सकता है। तो ये प्रॉब्लम सॉल्विंग मैं जो वीडियो बनाता हूँ इसके लिए मुझे, क्योंकि हर कोई को हर टाइम में प्रॉब्लम, मीन्स हर टाइम में तो ये प्रॉब्लम नहीं आता है ना, कभी काल ही आता है। और कुछ लोग तो ट्यूटोरियल के माध्यम से भी सॉल्व कर लेते हैं, तो कोई देखता नहीं है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप मुझे मदद कर सकते हैं, मीन्स आप हमको मोटिवेट कर सकते हैं लाइक करके, सब्सक्राइब करके, ताकि हम जो है इसी टाइप का वीडियो और भी बना सकें और लोगों को हेल्प कर सकें। सो धन्यवाद।